गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, आज की कहानी का नाम है और खर्राटे रुक गए, जिसके लेखक हैं शीतल पाल जी और चित्रकार हैं निखिल खत्री जी। खर खर खर, इस बंद इमारत में कौन इतनी जोर जोर से खर्राटे ले रहा है। सभी जानवर हैरान और परेशान हैं। किताब खोलकर आप भी उसमें कूद जाइए और उनके साथ इस रहस्य का पता लगाइए। खर, ओहो, कौन सो रहा है इस कमरे के अंदर? पेड़ पर बैठी चिड़िया ने पूछा। तितलियों ने भी खिड़की के अंदर झांकने की पूरी कोशिश की। सभी कान बंद करके बैठ गए। मेढक ने खिड़की के पास फुदकने की कोशिश की। वो भी जानना चाहता था कि कौन सो रहा है इसके अंदर। बंदर बोला, मैं पता कर सकता हूँ। वाह, तो जाओ पता करो कौन सो रहा है अंदर। जोर लगा के हैया, बंदर ने अपनी पूंछ संभाली और पूरी जान लगाकर दरवाजे की कुंडी खोली। किताबों के ढेर के नीचे बंदर दब गया। खर्राटों की आवाज़ अभी भी आ रही थी। वाह, किताबें, मोटी किताब, पतली किताब, नई किताब, पुरानी किताब, कैसी कैसी होती किताब। पर ये सब क्यों है? सोती किताब। मैं भी किताब पढ़ूंगी, तितली ने कहा। जैसे जैसे सब किताबों को पढ़ने लगे वैसे वैसे किताबें जागने लगी और खर्राटे रुक गए। मुझे ये वाली किताब पढ़ने दो। बंदर ने खाना पकाने के बारे में किताब उठा ली और किताब पढ़ने लगा। अरे ये क्या! बंदर सो गया। बच्चों, यहीं से कहानी ख़त्म होती है और कल फिर एक नई कहानी के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए बाय बाय।